एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो काढ़े होते हैं, अगर उनका आपको मैक्सिमम बेनिफिट लेना है तो कृपया उनको छान कर ना पिएं। दोस्तों, जैसा हम सभी जानते हैं कि ठंड में खांसी जुकाम बुखार एक बहुत ही आम समस्या है। तो दोस्तों, अगर आपको खांसी है तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया है। आज दोस्तों हम बात करने वाले हैं जुकाम के एक औषधिक उपचार के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मैं विनीत आपका स्वागत करता हूँ आयुर्वेदिक सॉल्यूशंस में। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे आपको आने वाले नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जुकाम के बारे में, औषधिक उपचार के बारे में। दोस्तों, उसको बनाने के लिए केवल आपको 3 चीज़ चाहिए। पहला गुड़, दूसरा हल्दी, तीसरा अजवाइन। अब दोस्तों बात ये आती है कि आपको ये कितने लेने हैं और इनका कैसे इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों, इसका काढ़ा बनाना बहुत ही आसान है। आपको केवल ये करना है कि आपको 1 गिलास पानी में 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, मतलब 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर और 1/4 चम्मच अजवाइन पाउडर को तब तक बॉईल करना है लो फ्लेम पे जब तक वो आधा गिलास ना रह जाए। तो दोस्तों, यहाँ तो हो गया आपका काढ़ा तैयार, मगर इसमें अभी एक चीज़ की कमी है जो मैंने बताया था, गुड़। दोस्तों, गुड़ जो होता है वो कफनाशक होता है, तो इसलिए गुड़ भी एक इसका बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो आपको जब काढ़ा बन जाए के बाद में आपको उसमें डालना है गुड़। आप उसको 1/4 चम्मच डाल सकते हैं, आधा चम्मच भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो काढ़ा है ये काफ़ी बेनिफिशियल है, क्योंकि कई बार हमारी बॉडी में जुकाम के कारण शरीर में भी दर्द रहता है, अजीब सी जकड़न रहती है, तो उसको ये बहुत जल्दी सही करता है। मैं इसको खुद अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करता हूँ और ये काफ़ी मेरे को बेनिफिट करता है। तो दोस्तों, ये था एक उपचार जुकाम के लिए। और भी आपको वीडियोस मिलती रहेंगी अलग अलग बीमारी की, और अगर आपको अपनी पसंद की कोई वीडियो चाहिए तो कमेंट में बता दीजिएगा। दोस्तों, अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद।